बात किए बगैर लड़कियों की तवज्जो हासिल करने के 5 तरीके। अगर आप जानते हैं कि बगैर बात किए खवातीन को किस तरह अपनी तरफ मुतवज्जो करना है तो तमाम दबाव ख़त्म हो जाता है कि लड़की को क्या कहना है। इस तरह औरत के साथ बातचीत शुरू करना बहुत आसान हो जाता है। क्योंकि आप पहले से ही जानते हैं कि औरत दिलचस्पी रखती है, लिहाजा अगर आप खवातीन से मिलने के दबाव को दूर करना चाहते हैं और बगैर बात किए खवातीन को अपनी तरफ मुतवज्जो करना चाहते हैं तो यह मर्दों के लिए कशिश की तजावीज़ देखें। पहला तरीका, खवातीन के साथ रहने की आदत डालें। बाहर खड़े होने और खवातीन को आपकी तवज्जो दिलाने का एक बेहतरीन तरीका समाजी सबूत है। अपने आप को खवातीन के साथ घेरना ये साबित करता है कि आप उस किस्म के मर्द हैं कि जिसके आसपास औरतें रहना चाहती हैं। पिंडाल में मौजूद दीगर खवातीन हैरान होंगी कि वो क्या चीज़ है जिसकी वजह से ये खवातीन आपके साथ रहना चाहती हैं। ये खुद ब खुद खवातीन को आपके बारे में पुरतजस्सुस बनाएगा और वो आप में दिलचस्पी लेंगी और दूसरी खवातीन से हसद करेंगी। दूसरा तरीका, औरतों के साथ गैर जुबानी बातचीत। खवातीन के साथ बातचीत करने के गैर जुबानी तरीके भी हैं जो खवातीन को आप में दिलचस्पी पैदा करने का सबब बनते हैं। मिसाल के तौर पर किसी औरत के साथ आंख से राब्ता करना और हंसी मजाक के साथ चीज़ों को आगे बढ़ाना। इसके लिए मज़ाक़खेज़ चेहरे बनाएं, कुछ मज़ाक करें और अपनी आंखों को उसकी आंखों के पार करें। लड़की को मुस्कुराने का ये एक बेहतरीन तरीका है। इससे लड़की के साथ बातचीत शुरू करना आसान हो जाएगा। तीसरा तरीका, अपनी ज़ाहिरी शक्ल से खवातीन को राग़िब करें। अगर आप खवातीन को अपनी तवज्जो दिलाना चाहते हैं तो अच्छा लिबास पहनने के लिए वक्त निकालें। खवातीन हमेशा ये देखती हैं कि मर्द किस तरह का लिबास पहनते हैं और ये बड़ा अच्छा असर डालता है। खवातीन को अपनी शक्ल से मुतवज्जो करने के लिए महंगे लिबास की ज़रूरत नहीं होती। आपको खवातीन को ये दिखाने की ज़रूरत है कि आप एक प्यारे लड़के हैं। खवातीन को अच्छी तरह फिट होने वाले साफ चूड़ियों से पाक कपड़ों में बाहर जाकर अपनी तरफ मुतवज्जो करें। तेज़ नज़र आने वाले जूतों का एक जोड़ा, नाखूनों को तराशना और अच्छी तरह से संभाले हुए बाल खवातीन को मुस्बत अंदाज में आपकी जानिब तवज्जो दिलाने में बहुत आगे जाएंगे। चौथा तरीका, पुरकशिश इशारे। खवातीन सिर्फ आपकी बॉडी लैंग्वेज से आपके बारे में बहुत कुछ जान सकती है कि आप क्या चाहते हैं। अगर आप एतमाद ज़ाहिर करना चाहते हैं जो खवातीन को आपकी जानिब राग़िब करे तो आप इस बात को यकीनी बनाएं कि आपकी बॉडी लैंग्वेज सही पॉइंट पर हो। इस बात को यकीनी बनाएं कि आप अच्छे से खड़े हों और कंधों को पीछे और आराम से रखें। अपना सर ऊपर रखें और मुस्कुराएं। जब आप चलें तो मकसद और सिमत के साथ चलें। अपनी बॉडी लैंग्वेज पर कंट्रोल रखने से आप ताकतवर, पुरएतमाद मर्द के तौर पर सामने आएंगे और ऐसे मर्द खवातीन की कमज़ोरी होते हैं। पांचवा तरीका, खवातीन को दोस्त बनाकर अपनी तवज्जो दिलाएं। बाज़ औक़ात खवातीन को आपकी तवज्जो दिलाने के लिए थोड़ी मेहनत की ज़रूरत होती है। आसपास बैठना और खवातीन का आपके नोटिस का इंतज़ार करना इतना मौसर नहीं जितना कि उठना और ख़ुद को नुमाया करना है। आप ये कैसे यकीनी बना सकते हैं कि खवातीन आपको नोटिस करें? तो इसके लिए आपको समाजी और दोस्ताना आदमी बनना है जो सबके साथ मिलता है। सबके साथ मिलें, लड़के लड़कियां, अमले के अरकान वगैरह। खवातीन आपको सबके साथ मिलते हुए देखेंगी तो वो आपसे मिलने में दिलचस्पी लेंगी। ये खवातीन को दिखाता है कि आप पुरएतमाद, दोस्ताना और समाजी हालात में खुद को संभालने के काबिल हैं। ये तमाम खसलतें खवातीन को मर्दों में पुरकशिश लगती हैं। बोनस तरीका, खवातीन को अपना पीछा करने दें। खवातीन का आपका पीछा करना हैरानकुन हद तक आसान हो सकता है। आपको बस बाहर जाना है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप क्या कर रहे हैं या आप किसके साथ हैं। बस किसी के साथ बहुत अच्छा वक्त गुजारने पर तवज्जो दें, अपने चेहरे पर मुस्कुराहट रखें, मज़े करें और लुत्फ़ अंदोज़ हों।
इससे खवातीन आपको देखेंगी और तफरीह में शामिल होने के लिए पुरजोश होंगी। जब आप बाहर जाएंगे तो इसे अपना पहला मकसद समझें, फिर आप तफरीह और मुस्बितियत का एक भंवर बनाएं जो खवातीन को अपनी जानिब मुतवज्जो करेगा और खवातीन को आपका पीछा करने पर मजबूर करेगा। सब्सक्राइब, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो बड़ा मेहरबानी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों से कहें। सब्सक्राइब करने से तो हमारा जो चैनल है वो ग्रो करता है, आगे बढ़ता है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।